बचपन में पैसा मांग रहे थे पापा से 5 रुपया 1 रुपया। अरे वैसे नहीं करना है। आप लोग बचपन में तो पैसा मांगे होंगे ना, 1 रुपया 2 रुपया 5 रुपया। क्या सर मांगे हैं कि नहीं? मांगे हैं ना। ऐसे करना है, देखिए ऐसे। चलिए ऐसे नहीं होता है तो ऐसे करिए। ऐसे भी नहीं होता है तो ऐसे करिए। ये 3 में सब लोग को सीख लेना है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम कैसे होता है फिर से एक बार आप लोग को दोहरा देते हैं और सब लोग बोलेंगे भी। कैसे बोलना है? बोलिए सब लोग। श्वास को बाहर छोड़ना है, श्वास को बाहर छोड़ना है, टूटी को सीने से लगाना है, यानी जालंधर बंद लगाना है, और उसके बाद टूटी को नीचे करने के उपरांत श्वास को ओम या सोहम करते हुए खींचना है। बोलिए ओम या सोहम करके श्वास को खींचना है। अब देखिए एक बार करके हम आपको बताते हैं उज्जाई प्राणायाम। जो रात में खर्राटा लेते 3 से 5 दिन में ठीक ही हो। 50% का तो मैं गारंटी लेता हूं कि अगर 11 बार से 21 बार आपको करा दिए, गलती से भी करा दिए, तो आपको लाभ होगा ही होगा। इसलिए उज्जाई प्राणायाम खर्राटे के लिए सबसे लाभकारी है। करके देखने की आवश्यकता है। देखिए करके बताते हैं। श्वास को बाहर छोड़ते हैं। बाएं नासिका से छोड़ दिया। एक बार और करेंगे, सब लोग करेंगे। सब लोग करिए, तो सब लोग करिए। ये जितने लोग खांस रहे हैं